अस्सलाम वालेकुम जी, क्या हाल है? ठीक हैं? सब ठीक ठाक हैं। अभी हम सुबह आए हैं और इनको अब परिंदों को सबको निकालना है। माशाल्लाह जी, अल्लाह का शुक्र, सब ठीक ठाक हैं। सर्दी बहुत हो गई है। इधर से भी निकालना है। सबको जो है ना पानी डालना है। चलें एक दफ़ा सबको पानी डाल लें। अच्छा जी, ये तो मैंने पानी सबको डाल दिए। अच्छा जी, तो कैसी लगी वीडियो हमारी? अच्छी लगी तो लाइक कर दें, शेयर कर दें और सब्सक्राइब करें माय चैनल। ओके, अल्लाह हाफ़िज़।